दोस्तों आज ये कालू भूत अपनी दुकान से ले आया वीआईपी भूत वाला स्नैक, जिसके अंदर तो बहुत ही मस्त मस्त गिफ्ट बने हुए थे और बहुत सारे भूत बने हुए। तो चलो इसको फाड़ते और देखते हैं इसके अंदर इस छोटू को क्या मिलता है। और जैसे ही हम पहले पैकेट को फाड़ते हैं भाई, उसे तो इसके अंदर से हड्डी वाली खोपड़ी मिल जाती है, जिसकी आंख और जबान दबाने पे निकलती है। वाह यार मजे आ गए। चलो दूसरे वाले पैकेट को खोलते हैं, देखते हैं इसमें कालू भूत को क्या मिलता है। और भाई जैसे ही वो उसे फाड़ता है, उसे तो उसके अंदर से भूत वाला छल्ला मिल जाता है, जो कि बहुत ही मस्त लग रहा था। चलो लास्ट वाले पैकेट को फाड़ते हैं। और भाई उसे देखने से पहले आप लोग अगर अच्छे बच्चे हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, और भाई मम्मा से प्यार करते हो कमेंट में आई लव यू मॉम जरूर लिख देना। और भाई लास्ट वाले पैकेट में तो छोटू को मिल गई हड्डी। वाह।